अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज मैं कोकरनाग आया था तो मैंने सोचा आज इस जगह को एक्सप्लोर करेंगे। ये जगह वाकई में बहुत ही खूबसूरत है। अभी जो ठंडी हवा चल रही है, आप मेरे पीछे पहाड़ देख सकते हो, क्या ही नज़ारा है। तो चलिए देखते हैं आगे हमें क्या मिलेगा। सुभान अल्लाह दोस्तों, ये खूबसूरत पहाड़ देखिए। कोकरनाग की नेचुरल ब्यूटी दिल जीत लेती है। यहाँ की ग्रीनरी और ये खूबसूरत सी जगह और भी खास बना देती है। जगह वाकई में खूबसूरत है। तो आगे जाऊंगा, मैं देखूंगा क्या मिलेगा मुझे। यहाँ की पार्क सबसे मोस्ट फेमस जगह है। इस खूबसूरत मौसम में ऐसी हवा, ठंडी हवा चल रही है, क्या ही नज़ारा है, क्या मजा आ रहा है। अभी मैं पहुंच गया हूँ पार्क में। आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी भीड़। आप जब भी जंगल में आओगे, जो आप मेरे पीछे देख रहे हो, ये चीज़ें आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। अच्छा मौसम है, धूप भी निकली हुई है। जो आप मेरे पीछे देख रहे हो मकान बहुत ही ज़बरदस्त बनाया है, ये वो भी जंगल में। ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है, दिल खुश हो जाता है। आज मैं आई हूँ ब्यूटीफुल कोकरनाग बॉटनिकल गार्डन में। ये जगह अपनी खूबसूरत ग्रीनरी, फूल और नेचुरल स्प्रिंग्स के लिए मशहूर है। आज मैं आपको इस पूरे गार्डन की सैर करवाऊंगा और यहाँ की खूबसूरत नज़ारे देखेंगे। दोस्तों, कोकरनाग अपनी नेचुरल स्प्रिंग्स के लिए भी मशहूर है। इस पानी की आवाज और ठंडी हवा दिल को सुकून देती है। मैं आपको गार्डन का हर कोना दिखाने की कोशिश करूंगा। कश्मीर वाकई जन्नत जैसा लगता है और कोकरनाग उसकी खूबसूरती में और इजाफा करता है। यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत पीसफुल है, शहर का शोर शराबे से बिल्कुल अलग। आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से इस गार्डन को मेंटेन किया गया है। यहाँ फोटो और वीडियो बनाने का अलग ही मजा है। जो लोग कश्मीर घूमने आते हैं उन्हें जरूर देखना चाहिए। अब मैं गार्डन के इस हिस्से को एक्सप्लोर करता हूँ और देखते आगे क्या खूबसूरती है। चीज़ें कभी कभी एक्सप्लोर करना वाकई में बहुत ही खूबसूरत है। इंसान सीख जाता है इन लम्हों से, यादें रह जाती है। क्या ही नज़ारा देखने को मिल रहा है अभी। बस दोस्तों, यही खत्म होता है आज का कोकरनाग व्लॉग। उम्मीद है आपको ये खूबसूरत सफर पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले व्लॉग में एक नए डेस्टिनेशन के साथ। अल्लाह हाफिज।